यह हमारा होम्योपैथ आयुर्वेद चिकित्सा केंद्र है और ये इसीपुर बाराहाट में जोगेश पुस्तक भंडार के बगल में है। आप आकर के यहाँ अपनी दवा ले सकते हैं। होम्योपैथ आयुर्वेद की दवाइयाँ यहाँ उपलब्ध है। साथ ही साथ यहाँ पर इलाज भी किया जाता है। बहुत सारे डॉक्टर लोग भी आते हैं और दवाइयाँ ले जाते हैं यहाँ से। आप भी आइए, सादर आमंत्रित है हमारे इस होम्योपैथ आयुर्वेद चिकित्सा केंद्र में। और आपका हमारे डिस्पेंसरी में स्वागत, वंदन और अभिनंदन है। आपकी जब भी इच्छा हो यहाँ आइए। इलाज निःशुल्क होता है, यहाँ कोई फ़ी नहीं ली जाती है। और साथ ही साथ दवाइयों में भी छूट दे दी जाती है। विशेष छूट आपको दवाई में उपलब्ध होगा। यहाँ पर हर प्रकार का नए से नए और पुराने से पुराने रोगों का इलाज होता है। तो आइए, हमारे यहाँ आपका स्वागत है, वंदन है और अभिनंदन है। तो आज मैं कुछ आपको एक सूखी खांसी, गीली खांसी और कुकर खांसी रोग के लिए कुछ दवाइयाँ मैं बता रहा हूँ। अगर किसी को सूखी खांसी हो, ड्राई कफ एंड कोल्ड, तो ऐसे स्थिति में एकोनाइट 30 का प्रयोग करना चाहिए। इसका लक्षण है सर्दी लगने, सूखी खांसी के होने पर इस दवा का प्रयोग आप कर सकते हैं। और यह मात्रा कितनी होनी चाहिए? 5 बूंद प्रातः, 5 बूंद दोपहर में और 5 बूंद रात्रि में आप लें। इस दवा का 1/4 कप पानी में प्रयोग करें या डायरेक्ट जीवा पर भी आप ले सकते हैं। दूसरी दवा है हमारी सल्फर 200 पावर की। जब खांसी बहुत पुरानी हो जाए तो सल्फर 200 देने से बहुत लाभ होता है। तो सल्फर 200 का आप प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन यह एक ही बार प्रातःकालीन 5 बूंद इसका प्रयोग करें। तीसरी दवा है फास्फोरस। ये 30 पावर का है। जब दिन रात लगातार खुश्क खांसी होती हो तो ऐसे में फास्फोरस 30 पावर का प्रयोग करना चाहिए। चौथी दवा हमारा बेलाडोना 30 पावर का। गले में खुश्क खांसी तथा गले खांसते खांसते दुखने लगे तो ऐसी स्थिति में बेलाडोना 30 का प्रयोग करें। 5 बूंद सुबह, 5 बूंद दोपहर में, 5 बूंद रात्रि में। जिह्वा पर शायद डायरेक्ट टंग पर ले या आप 5 बूंद करके 1/4 कप पानी में इसका प्रयोग करें। 5वीं दवा है हमारा बायरोनिया आल्वा 30 पावर की। ज़्यादा खुश्की आने पर तथा जरा सा भी बोलने पर खांसी आने लगती हो तो यह दवा दी जाती है। गीली खांसी में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। वेट कप कहते हैं उसे। तो गीली खांसी में भी बायरोनिया का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। और ज़्यादा खुश्की आवे या जरा सा भी बोलने पर खांसने लगे तो ऐसे में बायरोनिया का प्रयोग करें 30 पावर का, तो ज़्यादा उपयोग होगा। और यह 5 बूंद सुबह, 5 बूंद दोपहर में, 5 बूंद रात्रि में टंग पर इसका प्रयोग करें। 6ठी दवा है हमारी ड्रोसेरा। खांसते खांसते जल्दी हो जाना, ऐसी दशा में